हेलो स्टूडेंट्स, माय नेम इज जेपी सर। स्टूडेंट्स, दिस वीडियो इट इज रिलेटेड विथ स्टैंडर्ड 5th, सब्जेक्ट इज मैथ्स। ओके, लेट अस रिवाइज विच टॉपिक हैड वी कंप्लीटेड इन आवर लास्ट वीडियो। इन लास्ट वीडियो आई कंप्लीटेड अप टू एक्सरसाइज 9 अप टू हियर, and we had seen there how many right angles are there in the letter, how many less than right angle, how many more than a right angle। और हमने last video में देखा था कैसे हमें angle find out करना है, right angle कैसे find out करना है, less angle कैसे देखना है और more than right angle कैसे देखना है। okay, now in this video I'm going to explain question number 10. You can see here question number 10, and question number 10 is which type of angle formed between hands of the clock below। student, यहाँ पे आपको एक clock दी गई है, उस clock के अंदर there are two hands are given in a clock। एक घड़ी में दो हैंड दिए गए हैं, वन हैंड है आपका आवर हैंड, जो बड़ी वाली जो सुई है कांटा दैट इज योर मिनट हैंड। ओके स्टूडेंट, गॉट इट ना? एंड वी हैव टू फाइंड आउट बाय एंगल बिटवीन देयर हैंड। फर्स्ट वी हैव टू चेक आउट व्हाट इज द एंगल बिटवीन देयर हैंड्स, and then we have to write in this box either it is right angle, more than a right angle or less than a right angle। okay, and also we have to also write timing which is shown by the clock। okay student, so let us start our topic without wasting any time। okay, let us see first clock। first clock it shows time। first you have to look where is the, in first clock you can see there is two hands are given। first you have to see where is the हैंड्स shows the time। टाइम में क्या बता रहा है? छोटा कांटा किस डायरेक्शन में? 7 के ऊपर है और बड़ा कांटा 5 के ऊपर है। तो आप स्टूडेंट यू कैन सी फर्स्ट राइट हियर 7, देन डेसिमल, देन पुट 25। 25 मीन्स 25 इट इज़ योर मिनट एंड 7 इट इज़ योर टाइम आवर, 7:25। ओके, now student after writing the timing from the clock then you have to also write angle between their hands। so angle it is, you can see right angle means 90 degree, when two lines meet at 90 degree this angle it is known as a right angle। to ghadi ka kaanta kaisa hona chahiye? ya to aisa hona chahiye straight, ya fir aisa hona chahiye, ya fir niche कुछ इस तरह से होना चाहिए, देन एंड द 90 डिग्री विल बी बिकम देयर। ओके, सो राइट हियर लेस देन राइट एंगल। नाउ लेट अस सी फिगर इन क्लॉक नंबर 2। इन क्लॉक नंबर 2 यू कैन सी स्टूडेंट आवर हैंड, आवर हैंड इट इज एट 8.8 नंबर एंड मिनट हैंड इट शोज 3, it is on the 3। now our hand it is 8 side, so write here 8, then put gem। now and minute hand it is 3 number, so 3 number means count here between two numbers there is a 5 minute, 4 minute hand।
between two numbers there is 60 minute for minute hand, or we can set 1 hour between two number for hour hand. Hour hand में दो number के बीच में 1 hour होता है, 1 hour, और जिसको हम 60 minute भी कहते हैं. Now, so write here 8, hour hand is 8 side. Now, count here 5 minute 10 and 5 15. So write here 15. So student, write here 8 and here 15. Okay, 8 here I have written because आवर हैंड छोटी वाली जो सुई है वो 8 बता रही है, और बड़ी वाली जो सुई है वो 3 की तरफ है, और दो नंबर के बीच में 5-5 मिनट का गैप होता है. तो आपको 5-5 मिनट काउंट करते हुए 3 तक जाना है. 5 मिनट 10 और 5 मिनट 15. सो राइट हियर 15. ओके, गॉट इट माय पॉइंट. एंड एंगल इट इज एंगल बिटवीन देयर हैंड्स इज मोर देन right angle. So right here more than a right angle. Got it my point? Now figure number 3 our hand chota kanta jo hai it shows it is at the 9 number, it is at near 9 number. So right here 9 number and 12 o'clock ke क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपको 5 मिनट काउंट करना है. अब छोटी वाली कांटी मिनट हैंड 2 के ऊपर है, तो 5-5 मिनट का गैप होता है. 12 से काउंट कीजिए, 5 मिनट टोटल हाउ मेनी मिनट्स आर देयर, 10 मिनट्स. सो राइट हियर छोटा कांटा 9 ओ क्लॉक पे है और बड़ा कांटा 2 पे है, 2 मीन्स 10 मिनट्स पे. तो राइट, तो what will be the time? time होगा 9:10 9:10. okay, and angle between their hands is more than right angle. So right here more than right angle. Now student, these sums are based on as I explained in above clock. You have to do here same. Okay, same thing is here also happening. First you have to write time, then decide what is the angle between their hands, then write less than or more than right angle. Okay, now let go ahead. Now students, in previous sum clocks hands of clock were given. Previous sum में घड़ी के जो कांटे थे वो हमें given थे, but in question number 11 there is no any hands of clock are given. So first question में ये कहा गया है कि आप घड़ी के कांटे को इस तरह से draw कीजिए, इस तरह से बनाइए ताकि वो more than right angle बने. Time कुछ भी हो सकता है. Student, इसमें जो आपका जो answer है वो मेरे से different हो सकता है, because we have to make more than a right angle. Okay, more than right angle बनाना है, फिर चाहे वो कोई सा भी टाइमिंग आप दे दीजिए. ठीक है, ओके. इन फर्स्ट फिगर आई हैव टेकन आवर हैंड, आवर छोटी कांटा जो है वो 7 क्लॉक पे है, आवर हैंड इट इज ऑन द 7 ओ क्लॉक, एंड मिनट हैंड इट इज ऑन द 3 ओ क्लॉक. 3 ओ क्लॉक मीन्स काउंट फ्रॉम 12, एंड वी नो दैट बिटवीन द टू नंबर्स देयर इज 5 मिनट्स गैप. So 5 and 5, 15, 7, 15. Now, as I student explained in this, you have to write here
and here. Okay, student. Now, let us see. Here is also more than angle we have to make. Now, in question number 12, we have to make less than right angle between the hands of clock. हमें घड़ी के कांटे के बीच में राइट एंगल से कम एंगल बनाना है. तो आप एंगल को, दोनों कांटों को पास पास में रखिए. ओके, आई एम एक्सप्लेनिंग वन एंड यू हैव टू डू अदर वन. ओके, नाउ हियर इज आई हैव टेकन स्मॉल, आवर हैंड इज ऑन द वन नंबर एंड मिनट हैंड इट इज ऑन द 3 o'clock. It shows on 3 side. So our hand is on 1. So right here 1 and minute hand it is on the 3. So count from 12. We know that difference between the number is, two number is 5 minutes. So 5 15. What's the time? 1:15. Okay. 1:15. So same. And student, you can see here clearly angle between there, angle between the two hands is less than 90 degrees. Okay. Now you have to do here also. This figure, it is based on this first sum as I explained. Okay, student. Now let go ahead. Now student, in this sum, in first column there is so many angles are given. Okay, in second column, this column which indicates right angle, third column it is for less than a right angle, fourth column for more than a right angle. By looking this first column angles, we have to identify that, we have to recognize that, we have to recognize that which angle in which column will come. And we have to tick in that column. Suppose here I am taking 30. Okay, here I am taking 74. And we know that, we know that 74, here I have taken 74, we know that 74, it is less than 90 degrees. So this angle will come in second column, less than 90 degrees. So right in front, here right कीजिए and बाकी सब में छोड़ दीजिए, left कर दीजिए बाकी column को. Now here I am taking 120 degrees, and we know that right angle means it's a 90 degrees, and 120 degrees it is more than 90 degrees. So this angle will come in more than 90 degrees, more than right angle. So take here, as I explained, you have to do here in this, you have to fill this all column. Got it? Now question number 14, write how many degrees should be added to the angles given below, make a right angle. Student, here is from sum number 1 up to 9 angles are given, but we have to add some angles by which we can make this right angle. Right angle means 90 degrees. We have to make 90 degrees. So we have to write here in the blank a number by which we can make addition of these two angle 90 degrees. Okay, here is first sum, 35 degree angle is given already, plus how much angle should I write here for making 90 degree.
राइट एंगल बनाने के लिए कितने मुझे एंगल यहाँ पे लिखना पड़ेगा, 35 डिग्री इज हियर। ओके स्टूडेंट, इफ यू वॉन्ट टू फाइंड आउट दिस एंगल, वी नो दैट राइट एंगल इट इज 90 डिग्री। इफ आई सब्ट्रैक्ट 35 फ्रॉम 90 डिग्री देन यू कैन गेट दिस एंगल। सो बोरो 10, 10 माइनस 5 5, हियर 8, 8 माइनस 3 5, सो 55 डिग्री हियर। ओके स्टूडेंट, इन सारे एंगल को आप फाइंड करने के लिए 90 में से जो भी एंगल गिवन है आप उसको 90 में से माइनस कर दीजिए, तो आपको दूसरा जो एंगल है फिल इन द ब्लैंक्स वाले यू कैन फाइंड आउट इट वेरी इजीली। ओके, नाउ स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 16, मैच द फॉलोइंग। हियर इज फिगर इज राइट एंगल, सो राइट एंगल फॉर बी राइट हियर बी। सेकेंड इज मोर देन राइट एंगल, सो राइट हियर मोर देन अ राइट एंगल ऑप्शन सी, सो राइट हियर सी। हियर एंगल इट इज लेस देन 90 डिग्री, सो ऑप्शन ए इज देयर मैच देयर। राइट हियर, राइट हियर थर्ड फॉर ए, थर्ड का क्या आएगा ए ऑप्शन, गॉट इट। नाउ स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 17, मेजर द एंगल, मेजर द एंगल गिवन बेलो बाय प्रोटेक्टर एंड राइट देयर मेजर इन द बॉक्स। स्टूडेंट अगर आपके पास प्रोटेक्टर है जिसको चांदा बोलते हैं, उस प्रोटेक्टर को आप इस पॉइंट पे, हियर आई एम एक्सप्लेनिंग, जैसे मान लीजिए सपोज दिस इज योर चांदा प्रोटेक्टर है, उसकी जो मेन पॉइंट है आप यहाँ पे रखिए इस पॉइंट पे, और यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल होगा, ठीक है। तो आपको ये वाली लाइन ढूंढनी है, उसके सामने कौन सा नंबर आ रहा है ऊपर वाली लाइन में, तो दैट इज योर दिस होल एंगल, पूरा एंगल आपका वही होगा। तो ये पूरे सम को आप प्रोटेक्टर की मदद से फाइंड कीजिए। स्टूडेंट फिगर को देखते ही वी कैन आइडेंटिफाई दैट दिस एंगल इट शुड बी मोर देन 90 डिग्री, सो 135 डिग्री इट इज़ द राइट आंसर। वी डोंट नीड टू, ये स्टूडेंट इन फिगर टू वी डोंट नीड टू मेजर विथ प्रोटेक्टर बिकॉज बोथ एंगल्स आर स्ट्रेट, सो इट इज़ डेफिनेटली 90 डिग्री। नाउ दिस एंगल इट इज लेस देन 90 डिग्री, सो इट इज दिस सम्स यू कैन फाइंड आउट बाय द प्रोटेक्टर विद द हेल्प ऑफ, यू कैन राइट वैल्यू ऑफ डिग्री इन दिस बॉक्स विद द हेल्प ऑफ प्रोटेक्टर। ओके, लेट अस सी अनदर सम। हियर स्टूडेंट यू हैव टू गिव आंसर फ्रॉम दिस क्लॉक। ओके, वेरी इजी। नाउ क्वेश्चन में फर्स्ट इज व्हाट टाइम डज द क्लॉक शो, घड़ी जो है कौन सा टाइम बताती है। तो यू कैन सी देयर इज 9 o'clock, क्लॉक शोज 9 o'clock। ओके, विच टाइप ऑफ एंगल इज फॉर्म्ड बाय हैंड्स ऑफ क्लॉक, घड़ी की कांटों के बीच में किस तरह के एंगल बनाए बन रहा है बनता है। तो 90 डिग्री ऑफ एंगल इज फॉर्म्ड बाय द हैंड्स ऑफ द क्लॉक, घड़ी के बीच में 90 डिग्री एंगल बन रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो घड़ी के बीच में किस तरह से स्टूडेंट यहाँ पे बन रहा है। ये स्टूडेंट यू कैन सी दो घड़ी के कांटों के बीच में सीधा यहाँ से ये स्ट्रेट और ये स्ट्रेट लाइन 90 डिग्री बन रहा है, सो राइट हियर 90 डिग्री। तो क्या आएगा 90 डिग्री आंसर आएगा। इफ क्लॉक शोज 9:15 विच टाइप ऑफ एंगल विल बी फॉर्म्ड बाय द हैंड्स ऑफ द क्लॉक, यदि घड़ी में 9:15 अगर शोज बताता है तो घड़ी के कांटों के बीच में कितना एंगल बनता है।
डेफिनेटली स्टूडेंट, 950 मतलब छोटा कांटा 9 की तरफ और उसके अपोजिट 3 की तरफ। 3 पे 15 मिनट होता है 915, सो बीच में क्या बन रहा है 180 डिग्री, दैट इज मोर देन 90 डिग्री, सो राइट हियर मोर देन अ राइट एंगल। नाउ क्वेश्चन 4, इफ क्लॉक शोज 2 o'clock, विच टाइप ऑफ एंगल विल बी फॉर्म्ड बाय द हैंड्स ऑफ द क्लॉक। यदि घड़ी में 2 बजते हैं तो बताइए किस तरह का एंगल फॉर्म बनता है घड़ी के कांटों के बीच में। स्टूडेंट, 2 इज हियर एंड 12 इज हियर, छोटा कांटा 2 पे है, बड़ा कांटा पे है, तो यहाँ पे एंगल जो बनेगा छोटा ही बनेगा ना, क्योंकि राइट एंगल के लिए दोनों स्ट्रेट होने चाहिए, 3 o'clock बनना चाहिए, पर ये 3 से कम है तो क्या होगा, लेस देन अ राइट एंगल, लेस देन राइट एंगल बनेगा बिटवीन द हैंड्स ऑफ क्लॉक। आई होप स्टूडेंट यू मे हैव इंजॉयड माई वीडियो, आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, मज़ा आया होगा। सो स्टूडेंट, वी विल मीट इन नेक्स्ट वीडियो विथ न्यू एंथुजियाज्म, विथ न्यू एनर्जी, विथ न्यू पावर। ओके, आई विल रिवाइज न्यू चैप्टर एज अ रिविजन। ओके स्टूडेंट, टिल देन बाय बाय, हैव अ नाइस डे।